जय श्री महाकाल किसान भाइयों। जो ट्रैक्टर सबसे ज्यादा डिमांड में था डिजी ट्रैक का 4 व्हील ड्राइव, अब इंडिया में लॉन्च हो चुका है। मैं आया हूँ दिल्ली में, आज ये ट्रैक्टर लॉन्च हुआ है, डिजी ट्रैक PP46। अब आपको 1 तारीख से इसकी बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है। हर शोरूम, पावर ट्रैक शोरूम पे आपको इस डिजी ट्रैक 4 व्हील ड्राइव देखने को मिलेगा। और इसकी जो लुक है, देखिए आप एक बार, कितना डायनामिक लुक का ट्रैक्टर दिख रहा है। और आपको ये ट्रैक्टर कैसा लगा एक बार कमेंट में जरूर बताइए। जय श्री राम।